हेलो एवरीवन वेलकम टू CHSE कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। आज वीडियो रे हमें कौन डिस्कशन करिया इंग्लिश रो गोटे रिपोर्ट डिस्कशन करिया। मु तुमको इंग्लिश रो सिलेक्शन 10टी रिपोर्ट दे देछि को 10टी रिपोर्ट तमे प्रैक्टिस करबो बोर्ड एग्जाम पई। मु गोटे ऑलरेडी डिस्कशन कर देछि ब्लड डोनेशन कैंप। तमे जानचो एक्सीडेंट ऊपर भी परीक्षा रे गोटे जेमितेले रिपोर्ट आसे। तेनो आज हमें आइदर बस एक्सीडेंट हो रोड एक्सीडेंट हो कि ट्रेन एक्सीडेंट हो बुझियला। तेणु आज भिडियो आम गोटे ट्रेन एक्सीडेंट रिपोर्टा डिस्कसन करिया। आ तुम मैंने जानिथिबो जे तुमर नुआ जो इंग्लिश पैटर्न करछि 2025 बोर्ड एग्जाम पई सेतरे रिपोर्ट जो 10 मार्क थिला ताकू उठेकी 5 मार्क कर देछि बुझियला। तेणु सबू रिपोर्ट अलग अलग फॉर्मेट थाए केमिति कोन लिखिबो। आज भिडियो रे आमे केवल रिपोर्टटा लिखिदेबा तार फॉर्मेट पई आमे आउट वीडियो आनिया केमिति सबू रिपोर्ट अलग अलग पढ़ले आमे अलग अलग फॉर्मेट रे केमिति लिखिया बुझियला। देखो आज रिपोर्ट होछि ट्रेन एक्सीडेंट। आमे टाइटल कौन नहीं मु कही टाइटल समस्त भिन्न रहिबो समस्ते एका रखिबेला टाइटल माने नहीं। आमे क्वेश्चन टाइटल टा पाई जा क्वेश्चन कौन राइट रिपोर्ट ऑन ट्रेन एक्सीडेंट। मु नहीं कौन टाइटल टा ए टेरिबल ट्रेन एक्सीडेंट बुझेलाटी। ए टेरिबल ट्रेन एक्सीडेंट माने कौन गोटे होची भयंकर रेल दुर्घटना बुझेले। ए टेरिबल ट्रेन एक्सीडेंट तुम लिख पारिबो ए टेरिबल ट्रेन एक्सीडेंट दीटा कलम देकी 4 डेड लिख पारिबो बा 30 डेड लिख पारिबो बुझेला जेंती न्यूज़ पेपर आसे बुझेला। आ तुम कही रिपोर्टा सब कौ टेन्स रे लिखा हुए पास्ट सिंपल कौ टेन्स रे पास्ट सिंपल टेन्स रे लिखा हुए। तेणु तुम सब रिपोर्ट कौ टेन्स रे लिख पास्ट सिंपल टेन्स रे लिख फॉर्मेट लिखि सारा पर आम कौन करूँ आग जो प्लेस आग पकईदे प्लेसटा मुझे पकई भुवनेश्वर आ रिपोर्टा सब गत काली हो जाइए कारण तुम कौन कर काली हो जाइए आज तार रिपोर्टा बनौच बुझेला। आगुआ तो रिपोर्ट बनई पार तेणु जोटा घटी जाइए पास्ट तार उपर रिपोर्ट बनौच। तेणु मुझे काली डेट पकई देख 11 तारीख 11 मास बुझेला 11 तारीख 11 मास तापर दीटा कलम देल कलम देकी आरंभ कल रिपोर्ट। देख रेलवे एक्सीडेंट्स आर वेरी कॉमन दिज डेज माने वर्तमान समय रे रेल दुर्घटना साधारण कथा हो गलानी कौन रेलवे एक्सीडेंट्स आर वेरी कॉमन दिज डेज। ताले आमे फास्ट 3टा WHO वर्ड ऊपर गुरुत्व देबा कहतली कौन कौन व्हाट व्हेयर व्हेन। व्हाट माने कौन हेची व्हेयर माने केउठारे होईची व्हेन माने केतेले हेची। देखो ए सेंटेंस रे हमर सब कवर हो जाउची। देखो ए सीरियस ट्रेन एक्सीडेंट टुक प्लेस नियर मंचेश्वर स्टेशन इन भुवनेश्वर at 2 PM माने केतेले हेची दीटा बेले का भीतर हेची बिटवीन राजधानी एक्सप्रेस एंड ए लोकल ट्रेन कौन हेची एस्टरडे माने गत काली हेची। ताले कोन कहला गोटे लाइन हमर सब पळैला व्हाट व्हेयर व्हेन कहला कौन हेची फास्ट हेची व्हाट कौन ए सीरियस ट्रेन एक्सीडेंट आमे व्हाट रा आंसर टा पाइले माने कौन हेची आमे आंसर टा पाइले ए सीरियस ट्रेन एक्सीडेंट कोठी हेची टुक प्लेस नियर मंचेश्वर स्टेशन इन भुवनेश्वर केतळे हेची at 2 PM बुझिला। ताले कोन कहला ए सीरियस ट्रेन एक्सीडेंट टुक प्लेस नियर मंचेश्वर स्टेशन इन भुवनेश्वर at 2 PM का भीतर बिटवीन राजधानी एक्सप्रेस एंड ए लोकल ट्रेन एक्सटरडे माने गोटे राजधानी एक्सप्रेस आ गोटे लोकल ट्रेन भीतर गतकाली गोटे मर्मदंत कौन हेची सड़क कौन सेटा रेल दुर्घटना हेची बुझिला। तापर देखो 4 बगीज ऑफ राजधानी एक्सप्रेस वाज कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड कौन हेची 4टा बगी जो ट्रेन सब बगी थाए कौन हेची 4टा बगी राजधानी एक्सप्रेस वाज कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड माने संपूर्ण भावे ध्वंस विध्वंस हो जाइए बुझेला। द पुलिस रेस्क्यू पीपल टोल्ड दैट इट वाज ए कॉज ऑफ रेकलेस ड्राइविंग माने होजी कौन कहलो माने दायित्वहीन भाव में गाड़ी चलाया बुझेला। जो दायित्वहीन भाव में गाड़ी चलाई एंड द ट्रेन चेंज द लेन ट्रेन कौन करची जो सब विभिन्न पटरी थाए कौन रेलर जो पटरी थाए से कौन कला लेन चेंज करदेला से कौन होला जा द्वारा एक्सीडेंट होता है बुझेला। तापर द ट्रेन ड्राइवर्स ऑफ 2 ट्रेन्स वेयर डायड ऑन द स्पॉट माने सही स्पॉट रे बा सही समय रे कहिची बा सही जगह रे कहिची दीटा को ड्राइवर ट्रेन ड्राइवर कहिसंती सेहीटी मर जाइछंती स्पॉट रे बुझेला। एंड 50 पैसेंजर्स वेयर आल्सो डायड 50 जन पैसेंजर भी मर जाइछंती बुझेला। 10 पैसेंजर्स वेयर सीरियसली इंजर्ड माने 10 जन पैसेंजर कौन होती सीरीयस हो सीरियसली इंजर्ड माने कौन होती आघात प्राप्त होती बुझेला। द चीफ मिनिस्टर हाज डिक्लेयर्ड चीफ मिनिस्टर कौन करछंती डिक्लेयर करछंती ए कंपेंसेशन ऑफ 10 लाख कंपेंसेशन माने होची सांत्वनामूलक राशि कंपेंसेशन माने सांत्वनामूलक राशि ऑफ 10 लाख टू द डायड फैमिली माने जो माने मृत फैमिली को मृत परिवार को केते लाख टका डिक्लेयर करछंती दवा पई सांत्वनामूलक राशि भाव में 10 लाख टका। द इंजर्ड वेयर सेंट टू द अपोलो हॉस्पिटल भुवनेश्वर इंजर्ड मान जो माने आघात पाइछन तां कोठी पठाइछि
आपोल हॉस्पिटल भुवनेश्वर को पठाई ताले बहुत सिंपल लैंग्वेज रे रिपोर्ट लिखाई तेणु तुम कौन कर या खाता को उठेकी आराम मन रख बहुत सहज लैंग्वेज आ तुम 5 मार्क क्षेत्र परफेक्ट मिल जाव जदि एग्जाम आसला जेमती लिखाई से फॉर्मेट लिख 5 ରୁ 5 मिल लास्ट कौन कर रिपोर्टेड बाय तुम ना लिखिपर ना तुम ना लिखिकी ब्राकेट लिखिपर सीनियर रिपोर्टर तुम उपर डिपेंड करे तुम कौन लिख ना लिखिकी ता तले सीनियर रिपोर्टर लिख ना रिपोर्टेड बाय लिखिकी तुम ना लिख बुझीगला ताले ये थिला कहा ऊपर तुम रिपोर्ट ए टेरिबल ट्रेन एक्सीडेंट। आशा करछि समस्त भिडियोटी भल लगी जदि भिडियोटी भल लगी भिडियोटी को लाइक कर निज सांग मान सहित शेयर कर आ चैनल टी को सब्सक्राइब कर आउ ये 2टा रिपोर्ट आमर सरला आउ 8टी रिपोर्ट आम धीरे धीरे डिस्कसन करिया जेति जेति रिपोर्ट सरुची तेणु तुम से प्रैक्टिस कर चल बुझीगला आउ कालीटारू साइंस आंसर सीरीज स्टार्ट हम तेणु फिजिक्स केमिस्ट्री सब चैप्टर वाइज आंसर कालीठारू डिस्कसन हम तेणु कालीठारू प्रैक्टिस आरंभ करदो। आशा करछि समस्त भिडियोटी भल लगी थैंक यू हैव ए नाइस डे।